कैसे हैं आप लोग। तो आज ये देखिए, आज मैं बाइक वाला गेम खेल रहा हूँ। उसमें मेरे पास लैम्बोर्गिनी है। अब कुछ भी हो, इसका नाम क्या है यार, पहली बात अभी क्या था इसका नाम, अब मुझे पता ही नहीं है इसका। हायाबुसा क्या? हाँ, हायाबुसा। आज हम लिए हैं हायाबुसा। वो भी ये फ्री फायर नहीं है। कि देखिए, हायाबुसा की स्पीड वही बहुत तेज पे जाती है। किसी भी चीज़ को उड़ा के ले जाएगी। अबे यार गिर गया वो बालकनी में पहले तो। अबे यार गिर गया। अबे यार किसी ध्यान नहीं दे रहा हूँ, मैं बार बार पीछे देख रहा हूँ। अपना अबे यार कुछ नहीं। ये हमारा जाएगा ये गाड़ी फुल स्पीड में। मुझे खांसी हो रही भाई, वो सिक्का नहीं ले पाए, लेकिन देखो बाहर कैसे जाएंगे।